Yes, students, in today's class we are going to learn about age to trade. Age to trade means what? The things which are going to support trade, those things are known as age to trade. Okay, in that first we are having transport. Okay, see, we know that place of production and place of consumption going to be different. Okay, goods will get produced at one place aur uska jo bhi consumption hoga wo dusre jagah pe hoga. So there is a distance between place of production and place of consumption. तो ये जो भी डिस्टेंस है वो फील करने का काम ट्रांसपोर्ट करता है. सो ट्रांसपोर्ट का ड्यूटी क्या है? प्रोड्यूसर से गुड्स लेना और वो कंज्यूमर तक पहुंचाना. ओके, बिकॉज ऑफ दैट कंज्यूमर्स विल एबल टू गेट द प्रोडक्ट्स एंड प्रोड्यूसर विल एबल टू गेट मनी इन एक्सचेंज. ओके, सो व्हेन इट कम्स ऑन ट्रांसपोर्ट वी नो दैट देर आर थ्री टाइप्स ऑफ ट्रांसपोर्ट. What are those? Water transport, air transport and road transport, through which we can exchange goods, we can transfer goods from the place of producer to place of consumer. Next is communication. See, communication ka matlab kya hota hai? Ki we know that whenever there is a trade, two persons are going to play a vital role, buyers and sellers. Okay, see, abhi jaise फर्ज करो यू आर अ बायर एंड यू वॉन्ट टू परचेज पर्टिकुलर प्रोडक्ट. ओके, सो डेफिनेटली वेन एवर यू वॉन्ट टू परचेज, मे बी फिजिकली आपको सेलर के पास जाना पॉसिबल नहीं है. सेलर इज लोकेटेड इन समवेयर इन सम डिफरेंट स्टेट. लेट अस टेक द एग्जाम्पल, यूर सेलर इज लोकेटेड इन दिल्ली वेर एज यू आर इन हैदराबाद. ओके, तो अभी आपको यहाँ से दिल्ली जाना पॉसिबल नहीं है. Because you just want to know what is the price of the product, okay? You want to know the detailed information about the product. You want to ask whether seller can give you discounts or not, okay? So basically, buyers will be having number of queries, okay? And seller ka duty kya hai? Seller will try to satisfy the buyer's needs. तो सेलर के लिए इम्पॉर्टेंट है कि बायर्स से क्वेश्चंस आना, क्वेरीज आना. वेर एज बायर को क्या चाहिए? इन्फॉर्मेशन चाहिए. इफ दे बोथ आर सेटिस्फाइड देन ओनली ट्रेड कैन टेक प्लेस. सो प्रैक्टिकली व्हेन यू आर नॉट एबल टू मीट ईच अदर, व्हेन प्रैक्टिकली यू आर नॉट एबल टू कम्युनिकेट ईच अदर, ओके, ऑफलाइन जब आप एक दूसरे को नहीं मिल पा रहे हो, तो हाउ दैट कम्युनिकेशन विल टेक प्लेस? Communication will take place with the help of telephones. Okay, communication will take place with the help of video calling, video conferences. Okay, with the help of this, people will able to contact each other. They will able to talk to each other. Because of this, trade will become easy. Then third point is warehousing. See, production of goods will take place at one time. Okay, and the demand for that product will be there at some another time. Okay, so there is a time gap between production and consumption. Jaise when it comes on ice cream, okay, if you want to purchase ice cream, so do you really think so ki abhi aap jo bhi ice cream purchase kar rahe ho wo aaj hi banaya hai? No, they must have made it a month before. Okay, so definitely whenever you are purchasing ice cream, if they are giving you ice cream in a melted form, will you accept it? No, you cannot. Okay, you are expecting ki agar mujhe ice cream khana hai to it should be in a solid form. I don't want to have milkshake, I want ice cream, right? To agar ice cream melted form mein hai to you won't have it. So consumer expect that कि जो भी प्रोडक्ट आप परचेज कर रहे हो दैट शुड बी इन अ करेक्ट वे. ओके, सो ये जो भी मेंटेन करने का, आइसक्रीम मेंटेन करने का जॉब किसका है? वेयरहाउसिंग का. सेम वे फार्मर्स विल प्रोड्यूस गुड्स, ओके, प्रोड्यूस देयर व्हीट और ग्रेन्स एट ड्यूरिंग वन सीजन ओनली. पर जो भी वॉट एवर प्रोडक्ट्स दे आर प्रोड्यूसिंग उसका जो भी डिमांड होता है वो होल ईयर के लिए होता है. सो वी हैव टू स्टोर इट प्रॉपरली. अगर वॉट एवर ग्रेन्स दे आर कल्टिवेटिंग इफ दे आर नॉट इन अ स्टेट टू यूज, अगर उसको कीड़े लग गए तो यू विल नॉट बी एबल टू हैव इट. ओके, सो दैट बिकॉज ऑफ वेयर हाउस कंज्यूमर्स विल गेट प्रोडक्ट इन अ करेक्ट वे, क्वालिटी ऑफ दैट प्रोडक्ट विल नॉट गेट हैमर्ड. ओके, इसीलिए वेयरहाउसिंग गिव्स अ स्ट्रॉन्गेस्ट सपोर्ट टू द ट्रेड.
नेक्स्ट वी आर हैविंग इंश्योरेंस. ओके, इंश्योरेंस का मतलब क्या है? मिनिमाइजिंग रिस्क. ओके, व्हेनेवर यू आर डूइंग बिजनेस रिस्क इज मैंडेटरी. ओके, बाय डिफॉल्ट इज देयर, यू कैन नॉट अवॉइड रिस्क. ओके, यू कैन नॉट अवॉइड रिस्क. बट सी, यू कैन, अभी ये रिस्क जो भी होती है वो कौन से रिस्क होती है? रिस्क ऑफ लॉसेस. ओके, रिस्क ऑफ लॉसेस. तो लॉसेस को आप अवॉइड नहीं कर सकते हो, आप इग्नोर नहीं कर सकते हो, बट यू कैन रिड्यूस इट. यू कैन रिड्यूस इट बाय टेकिंग इंश्योरेंस पॉलिसीज. इफ योर रिस्क इज रिड्यूस, दैट विल गिव यू मोर एनकरेजमेंट टू डू मोर बिजनेस. ओके, दैट्स व्हाई इंश्योरेंस विल हेल्प द बिजनेस और हेल्प द ट्रेड टू इंक्रीज देयर एक्टिविटीज. नेक्स्ट इज बैंकिंग. ओके, सी, चाहे वो बैंक्स हो या चाहे वो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन हो, वी नो दैट लाइक यू नो फाइनेंस इज अ बैकबोन ऑफ एवरी बिजनेस. ओके, सी व्हाट हैपेंस व्हेन इट कम्स ऑन बिजनेसमैन. ओके, दे आर डूइंग मल्टीपल ट्रांजैक्शंस इन अ डे. मल्टीपल ट्रांजैक्शंस का मतलब क्या है? मेनी टाइम्स दे आर रिसीविंग कैश एंड दे आर गिविंग कैश, एंड डेफिनेटली दे आर डीलिंग विद अ लार्ज और ह्यूज अमाउंट ऑफ कैश. सो एवरी टाइम यू कैन नॉट कैरी huge amount with you, because there is a chances कि आप कहीं पर misplace करोगे या कहीं कोई उसको चोरी कर दे. So definitely ये जो भी risk factor है cash lose करने का, ये secure कर कौन करता है? Bank. Instead of carrying cash in hand, you will give a check, or if you are having online banking option, easily you will transfer funds. Same way banks or financial institutions will give you loans to do your business. Okay, it can be a short term loans or it can be a long term loans, but because of financial activities are taken care by the banks, your trade will become more easy. Okay, next we are having advertising. Basically advertising ka job kya hota hai? Advertising is nothing but making a publicity of the product. Lekin पब्लिसिटी करने का मतलब क्या है? गिविंग इंफॉर्मेशन अबाउट योर प्रोडक्ट टू द कस्टमर इज नोन एज एडवर्टाइजिंग. ओके, तो व्हेन इट कम्स ऑन गिविंग इंफॉर्मेशन, तो व्हाट काइंड ऑफ इंफॉर्मेशन वी आर गिविंग टू आवर कस्टमर्स? वी आर टेलिंग देम कि बेसिकली ये प्रोडक्ट है क्या, उसको कैसे यूज करते हैं, उसका क्वांटिटी कितना है, उसका प्राइस कितना है, वो प्रोडक्ट यूज़ करने से आपको बेनिफिट्स क्या होंगे. सो बेसिकली वी आर ट्राइंग टू एजुकेट द कस्टमर अबाउट आर प्रोडक्ट, सो दैट विल हेल्प ट्रेड टू इंक्रीज देयर सेल्स. सेम टाइम कस्टमर्स विल गेट मैक्सिमम सेटिस्फैक्शन. सो दैट इज हाउ एडवर्टाइजिंग इज गोइंग टू हेल्प द ट्रेड. सो दीज आर द बेसिक सिक्स एड्स टू ट्रेड विच विल मेक अवर ट्रेड मोर ईजी. Okay, in the next class we are going to learn what is the relationship between commerce, industry and business. Okay, bye. Thank you.